है। अच्छा फिर सोना बहुत मुश्किल है। ओए बहुत घुस क्या गया आज। पागल है। आगे भी मुझे बहुत सुनते वो अल्लाह पागल है तो मेंटल। सीन कुछ इस तरह, मैं बाहर आ गया हूँ। अब बाहर इसलिए आया हूँ भाई ताकि आप लोगों को बता सकूँ कि मैं करने क्या लगा हूँ। अब करना ये है, आपकी भाभी सोई हुई है और सोए सोए यार मुझे ज़रा, मुझे भी नींद नहीं आ रही थी। मैं कहा यार कोई ना शरारत हो गया। अब शरारत क्या करनी है वो देखिए जो आगे मैं क्या करने वाला हूँ यार। एक बार फिर हम ऐसा प्रैंक करेंगे, मज़ा आ जाएगा मेरे बहन भाई। तो वीडियो आपने स्किप बिल्कुल नहीं करनी और एंड तक लाजमी देखनी है। देखो आगे मैं करता क्या हूँ, प्रैंक करता क्या हूँ आपकी भाभी के साथ और रिएक्शन क्या होते हैं। फिर ठीक हो गया, फटाफट कैमरा अंदर चलते हैं, सेटअप करते हैं और स्टार्ट करते हैं। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। यार क्या शोर मचा रखे है यार। चुप हो जो। सारे के सारे नींद खराब कर ही जा रहे हो। अल्लाह इसका तो लाउड स्पीकर तेज ही हो जा रहा है वहां से, पता नहीं क्या है। चुप ही नहीं हो रहा। अल्लाह यार बंदा तरीके से खरोटे मार लेता है, क्यों है। खुद होश नहीं, खुद मजे से सो रहा है। क्या है खरोटे मार मार के खुद मजे से सो रहा है, मेरा ही नहीं रहा। क्या मसला हो गया? पागल तो नहीं हो गई या कोई खुद आप पागल वाला ख्वाब देख लिया? खुद आप इतने मजे से सो रहे हो और मेरी नींद का आपने सत्यानाश कर क्या दिया। किया मैंने? अजीब ड्रामे यार, लड़की पागल ना हो तो रात को सोए भी इसको सुकून मार रही है मुझे। आपको सोए हुए सुकून है भाई, मेरी नींद खराब की हुई है। मैं चुप सारा है, दिन की थक- सोने दो मुझे। चुप अब करना जरा देखना मैं देखना। A few moments later. हाय अल्लाह नहीं चुप कर रहा, आज नहीं चुप कर रहा। Oh no! चलो बतख आ गई है हमारे खराटों में, आज बतख आ गई है। वाह वाह। चुप हो जाओ, चुप हो जाओ। यार पागल हो गई हो। तंग ना करो मुझे, सोने दो। मुझे भी सोने दो। भी पागल सी ना हो तो पता नहीं कौन सा चूना काट रहा है इस टाइम। अल्लाह जी तुझे मेरे से होने पड़ता, तुझे होने पड़ता। क्या मैंने क्या किया? अब तूने खराटे मारे ना, गौर से मेरी बहुत सुन ले। अच्छा। मैं तेरे मुंह पे टेप लगा दूंगी लाके। अच्छा एक सोए हुए इंसान को चल सो जा स्कूल से चल। सोए हुए इंसान को पता होता है कि वो खराटे मार रहा है, क्या कर रहा है? एक तरीका होता है खराटे मारने को भी। मुझे बहुत गुस्सा है तेरे पे। अच्छा सोने दो। मेरी नींद खराब की ना, अच्छा, मैं अभी तुझे इसका जान बहुत- से मार दूंगी। इस टाइम बहुत नींद आ रही है मुझे, सोन प्लीज प्लीज। बाहर जाए तेरी मुझे अब। A few minutes later. अल्लाह क्या
क्या करूं इसका यार, क्या करूं मैं भगवान से बदले ले रहा है मेरे से यार। एक सोना होता है रात को, उसको मुझे सोने भी नहीं दे रहा यार। सारा दिन हम नहीं सोते, काम शाम नहीं, दिन का पता चलता। एक रात होती है सोने के लिए, ये मुझे वो भी नहीं सोने दे रहा। क्या करूं मैं इसका, मैं सोचती ही नहीं। मैं उठ के बैठ जाती हूँ, आज मेरा सोना बहुत मुश्किल है आज। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? उम्मीद है मेरे मेंबर सब ठीक ठाक होंगे। तो क्या आप मुफ्त में इंस्टाग्राम पे और टिकटॉक पे फॉलोअर हासिल करना चाहते हैं? अब आप कहेंगे वो कैसे? वो भाईजान इस तरह आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पे आप जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे हमने करना है लॉगिन आप किसी भी फेक अकाउंट से कर सकते हैं अगर आप अपने ओरिजिनल अकाउंट से डर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे हम लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। ये चेक करो भाई, यहाँ पे टिकटॉक का, इंस्टाग्राम का, जिस पे आपको फॉलोअर चाहिए या लाइक्स चाहिए भाई, ये सारी डिटेल आपके सामने आ गई। ठीक है, यहाँ पे आप टिकटॉक पे भी हासिल कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी हासिल कर सकते हो। ओके, अब हमें चाहिए फॉलोअर। हम फॉलोअर सेटिंग टूल में जाएंगे, गेन फॉलोअर पे क्लिक करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे आपने उस इंस्टाग्राम का यूजर नेम देना है जिसपे आपको फॉलोअर चाहिए भाई। अगर आपने फेक अकाउंट से लॉगिन किया तो ओरिजिनल अकाउंट का यहाँ पे यूजर नेम देंगे। ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ किस पे चाहिए। फवाद शेख 288। ठीक है, 53 फॉलोअर्स है। ये एक दफा रिफ्रेश करके आपको मैंने दिखा दिया, 53 फॉलोअर्स है। ओके, यहाँ पे हम यूजर नेम देंगे फवाद शेख 288। फाइंड यूजर पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। ठीक है, ये चेक करो भाई, सेम डीपी आ गई, सेम डीपी है। ओके है, एक दफा रिफ्रेश करके आपको मैं दिखा दिया 53 फॉलोअर्स। ओके हो गया। यहाँ पे अब हम स्टार्ट के बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम स्टार्ट के बटन पे क्लिक करेंगे हमें फॉलोअर आना शुरू हो जाएंगे। चेक करो भाई, ना मैंने 1 रुपया दिया आपके सामने, ना आपको भी 1 रुपया भी देने की जरूरत है। मुफ्त में इंस्टाग्राम टिकटॉक पे फॉलोअर्स लाइक्स वगैरह भाईजान हासिल करो। मैं कहता हूँ बड़ी कमाल की वेबसाइट है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से, बड़ी कमाल। मुफ्त में हासिल करने के लिए बड़ी कमाल की वेबसाइट है। इसको आपने लाजमी एक दफा चेकआउट लाजमी करना है भाई। ठीक है, चेक करते हैं भाई, 53 फॉलोअर्स थे, चेक करो 54 फॉलोअर आना शुरू हो गए भाईजान। तो आपने लाजमी चेक करना है, लिंक जो आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मैं नहीं सोऊंगी, और मेरा सोना बहुत मुश्किल है। ओए क्या गया आज, क्या घुस गया तेरी आवाज में आज? वो क्या हो क्या गया है? ये तो तुझे पता होगा, तुझे हुआ क्या आज? इतने खराटे मेरी नींद हराम कर दी है इसने। अरे थका इंसान जब सोएगा तो इसको खराटे ही आएंगे। मुझे क्या पता, सोए हुए इंसान को क्या पता होता है कि वो खराटे मार रहा है। क्या मैं मारूं खराटे? अगर मैं मारूं तो मारो, मैं आपको तंग थोड़ी करूंगा, मैं तो आराम से सो रहा हूँ भाई। तेरे जैसे घटिया और खौफनाक खराटे मुझे नहीं मारने होते। यार क्या हो गया, ये पागल हो गई। हाँ हो ये पागल, मेरी अच्छा नींद से सर फट जा रहा है। उधर, पागल होती रहे। तकिया पकड़ते निकल जा दूसरे कमरे में, मुझे सोने दे सुकून से। बेवफा। A few inches later. ये तो मेरी नींद खराब कर रहे हैं खराटे मार के। क्यों ना इसको डराऊं मैं, इसको ऐसा डराऊं कि मन को फट जाए। खराटे तो मुझे आ नहीं रहे, इसको मैं डराती हूँ। तो पागल है कि जान के कर रही है? पागल ना हो तो मेंटल पीस। उल्टी हरकतें ना करो, सीधा सोने दो। इस टाइम इंसान सोना, रात होती है कि एक इंसान के रात पास होती है, सोने के मेरी लिए। नींद तूने खराब किया, मैं तुझे कभी भी नहीं सोने दूंगी, कभी भी नहीं सोने दूंगी तुझे। तू चल तो यार सो। एक ना इंसान के पास रात होती है सोने के लिए, आप मुझे रात को भी नहीं सोने दे रही। आगे मुझे सोने दे। वो अल्लाह, पागल ना हो तो मेंटल। पागल है, और काटू, वो पागल है, दिमाग सटका गया है। अब मैं भी नहीं सोऊंगी, तू भी नहीं सोएगा। यहाँ पे यही सीन चलेगा आज। उठ जाग, चल उठ के बैठ, शराफत से उठ, चल उठ के बैठ, चल। A few minutes later. यार मेरी फिर आग लग गई थी, नहीं चुप कर रहा, मैं क्या करूं? अल्लाह का वास्ता,
अल्लाह का वास्ता तुझे चुप कर जा अल्लाह का वास्ता चुप कर जा। अब क्या हुआ है मैडम? अल्लाह का वास्ता मुझे सोने दे। तेरा मुंह कर आ! सुन नहीं दे रहा मुझे। मैंने क्या कहा है? अच्छा मेरी सुन बात। तू ऐसे ही नहीं ना। अच्छा चल सो जा, मैं नहीं करता, नहीं अच्छा सो जा, मैं नहीं सो रहा, तू सो जा फिर मैं सोऊंगा बाद में, चल सो जा। चल ठीक है, अपना घर तुझे कसम है, अपने घर में नहीं अच्छा सो जा। A few moments later. इतना बुरा डरी हूँ मैं यार। अब क्या हुआ है? इतना बुरा डरी हूँ मैं। यार बस करो ना, मैंने नहीं सोना, मैं नहीं सोऊंगी, जो मर्जी कह लो आप, मैं नहीं सोऊंगी अब, मैंने नहीं सोना। वो सोता हमने मेरी नींद खराब कर दी है, अब मैंने नहीं सोना, नहीं सोना मैंने, अब नहीं सोना मैं। A few moments later. उठ के बैठो, अल्लाह उठ के बैठो, नहीं सोने दूंगी, आप नहीं सोने दूंगी आज। क्यों? उठ के बैठो। आपने मुझे नहीं सोने दिया ना अपने खराटों से। मैं भी आपको सोने दूंगी। उठ के बैठो, क्यों नहीं सोने दोगी? उठ के बैठो। क्यों नहीं सोने दोगी? नींद खराब हो गई, खराब हो गई, खत्म हो गई, खत्म हो गई। उठ गई, मोबाइल उठ गई। ओए शुक्र, खांसियां आ रही हैं, नींद हो रही तो खांसियां आ रही हैं। यार मैं मुझसे बात नहीं करनी आपने, आप यार मुझे मेरे बहुत अच्छा चल सो जा, अच्छा चल सो जा, अच्छा सो जा, नहीं करता अब, मैं तो प्रैंक कर रहा था तेरे साथ। क्या क्या बोले? बाल क्यों बढ़ रही है? क्या बोले? क्या बोले? अच्छा अच्छा प्रैंक था। सोते रहिए, आपकी जान को चैन नहीं है। अच्छा चल सो जा, अब नहीं करूँगा, कैमरा बंद कर रहा हूँ। अच्छा सो जा, सो जा, सो जा, वो सो रहे थे, सोते हुए भी break अच्छा सो जा, रही है। सो जा, सो जा। अच्छा चल सो जा, अब सो जा, कैमरा बंद कर रहा हूँ। या भाई बंद करते हैं। मेरी मिसिस की जो है नींद ख़राब हो गई है, तो हम बिल्कुल नींद नहीं ख़राब करना चाहते। मैंने भी ज़रा सी छोटी सी शरारत की थी, नींद नहीं आ रही थी। हाँ छोटी, शरारत थी ये। हाँ चल सो जा, अच्छा सो। चलो यार कैमरा हम बंद करते हैं। आज का ब्लॉग अगर मेरे बहन भैया को अच्छा लगा तो वीडियो को आपने लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, और चैनल को जाते जाते सब्सक्राइब लाजमी करते जाना, और चैनल को सब्सक्राइब करते साथ साथ भाईजान बेल आइकन लाजमी ऑन कर देना। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टा टा।